दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे कि वीट से फ्लोर कैसे बनाया जाता है। वीट एक सीरियल ग्रेन है जो हमारी डेली डाइट का एक इम्पोर्टेंट पार्ट है। इसमें फाइबर, प्रोटीन और एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स होते हैं। ये प्रोसेस बहुत ही फैसिनेटिंग है और हम इसको स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लोर करेंगे।
خذها ملكان ويكنا